हेलो फ्रेंड्स, आज हम जो है नया वीडियो लेके आए हैं आप लोगों के लिए कि वॉइस जो है मेरी गूंज रही होगी, आपको गूंजते हुए नजर आ रही होगी। इको ज्यादा आ रहा है इसके अंदर, बिल्कुल ये जो इको है ये नया स्टूडियो बनाया हमने। ठीक साइड जो है हमारा स्टूडियो है इस तरह से, तो आवाज मेरी गूंज रही है। तो हम लोग जो है इसके लिए एक सस्ता सा जुगाड़ कराया हमने, बिल्कुल, क्योंकि हम लोग जो है जयपुर राजस्थान में रहते हैं, तो यहाँ पर जो है अकोस्टिक फोम जो है डायरेक्ट मेरे को मिल नहीं पाया। सोफा सेट जो भी मटेरियल बेचते हैं उन लोगों के पास में, तो मुझे जो मिला है वो कुछ इस तरह का मटेरियल मिला है। बिल्कुल आप लोगों के लिए मैं दिखा देता हूँ इस तरह से, और ट्राई करेंगे हम लोग। जो है ये 3 क्लॉथ्स लिए हैं मैंने जो सोफा के काम में आते हैं। एक मैंने ये कलर लिया है, एक ब्लैक लिया है और एक मैरून लिया है जो कि अंदर से इस तरह से निकलेगा। ठीक है, और मैंने यहां पर जो है 3 तरह के फोम लिए हैं, 2 तरह के फोम लिए, 2 फोम ये लिए, एक फोम मैंने ये लिया है फाइबर वाला। तो इन सबको मैं लगा देता हूं इंस्टॉल करके, और फिर मैं सुनाऊंगा अपनी असली आवाज की कैसी आ रही है मेरी आवाज। ठीक है, तो चलते हैं इनको लगाने के लिए कि कैसे कैसे लगाने हैं और क्या हमारी आवाज में इफेक्ट होगा, क्या वॉइस के अंदर जो है बिल्कुल बेस आएगा या फिर हमारी ओरिजिनल आवाज निकलेगी। क्योंकि स्टूडियो है, गूंज ज्यादा रहा है, आपको मेरी गूंजती हुई आवाज आ रही होगी। जबकि मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं इसको बोया M1 से, जो कि सबसे बेस्ट माइक होता है लेवलियर के अंदर। तो इस माइक में भी जो है इतनी सारी गूंज आ रही है, और कंडेंसर माइक है जो है उससे अच्छी आवाज आती है। लेकिन कंडेंसर माइक को जो है मैं दिखेगा वो, इसलिए मैं यूज नहीं करता हूं, क्योंकि उसको मैं वॉइस ओवर के लिए यूज करता हूं, फ्रंट कैम के लिए नहीं करता हूं, फेस कैम के लिए, सॉरी। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलते हैं इसको लगाते हैं और मैं आपको दिखाता हूं ये किस तरह के फोम है और कैसे कैसे हमने लगाई है। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरी वॉइस में आपको फर्क नजर आ गया होगा। अब हमारा कंप्लीट जो है यहाँ पर नॉइस रिड्यूस के लिए हमने जो फोम लगाए थे, हमारी जो टेक्निक थी वो शायद काम कर गई है। यहाँ पर आपको वॉइस में फर्क आ गया होगा यहाँ पर। ठीक है, तो मैं आपको जो है वही माइक से वापस से रिकॉर्ड कर रहा हूँ जिस माइक से हमने फोम नहीं लगाने से पहले हमारे जो नया स्टूडियो है इसके अंदर आवाज गूंज रही थी। तभी भी बोया का M1 माइक था और अभी भी बोया का M1 माइक है जिसको मैंने लगाया हुआ है। ठीक है, तो अब अपन चलते हैं, मैं दिखाता हूँ क्या क्या काम किया था हमने। क्योंकि मैंने पहले आपको बता दिया था कि हम सोफा की शॉप से जाकर के फोम लेके आए थे और एक कपड़ा क्लॉथ लेके आए थे सोफा वाला। ठीक है, तो और उसके बाद में हम लाए थे SR। तो इस तरह से SR का डिब्बा मैं आपको दिखा देता हूं, फोम दिखा देता हूं, और यहां पर जो है बिल्कुल ये इस तरह का कपड़ा लाए थे हम। तो ये हमने जो है इस रूम में अलग अलग जगह पे लगाया और हमने टेस्ट किया बार बार। उसके बाद में हमने फाइनली ये निकाला कि अब ठीक है, हमारा स्टूडियो इस लायक हो गया है कि मैं जो है वॉइस रिकॉर्ड कर सकता हूं और आप लोगों तक वीडियो बना करके भेज सकता हूं। तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपके लिए अलग अलग तरीके के और अच्छे अच्छे वीडियोज लाता रहता हूं। हमारे और भी चैनल्स है, फोर्टायर द कार रिव्यू है, इसके अलावा और भी चैनल्स है, तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नए नए वीडियोज मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं यहां पर। देखिए हमने क्या क्या काम किया है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमने जो है ग्रीन कारपेट यहीं पे बिछवा दिया था ताकि क्रोमा कर सके हम। तो थोड़ी सी नॉइस रिड्यूस यहां से हो गई थी, लेकिन हमने सोचा कि पूरी हो जाएगी, लेकिन नहीं हुई थी। ठीक है, तो हमको यह फोम लगाना पड़ा, क्योंकि जो नॉइस के लिए जो आते हैं एकॉस्टिक फोम वो काफी महंगे पड़ रहे थे, और वो दिल्ली में जो है सस्ते पड़ रहे हैं, अमेजोन से बहुत महंगे पड़ रहे हैं। और हम अगर इतनी सारी वॉल पे लगाते हैं तो हमारे करीबन 20,000 से ऊपर का खर्चा बैठ जाता है। यहां पर हमारा करीबन 4,000 रुपए के समथिंग में मेरा कंप्लीट काम हो गया है, जो कि बेस्ट एंड अच्छा हुआ है। और जितनी मेरे को वॉइस चाहिए थी क्लीन, उतनी मेरे को मिल रही है, शायद आपको सुनने में भी आ रही होगी। ठीक है, तो बहुत अच्छा काम हो गया, क्योंकि दिल्ली में बहुत चीजें सस्ती मिलती हैं, यहाँ जयपुर राजस्थान में नहीं मिलती है। तो आपका स्टूडियो या फिर आप जहां रहते हैं वो भी दिल्ली से दूर है और आप इतनी मेहनत नहीं करना चाहते हैं, सस्ते में काम करना चाहते हैं, तो नॉइस रिड्यूस का सबसे अच्छा है। और अगर आप गाने रिकॉर्ड करते हो तो भी आपके लिए अच्छा है, उसका भी हम सेटअप बनाएंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, अभी के लिए मैं आपको बता देता हूं कि एक नॉर्मल यूट्यूब के स्टूडियो के लिए नॉइस रिड्यूस की दिक्कतें आती हैं, उसका कैसे कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं कहां कहां हमने लगाया है। यहां पर हमने व्हाइट वाला कॉर्नर्स में लगा दिया है एक थोड़ा सा नॉइस के लिए। यहां पर अगर अपन चले यहां पर, तो आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा कि यहां पर जो है हमने ये लगाया, यहां पर देखिए ब्लैक और रेड का कॉम्बिनेशन लगाया ताकि लुक भी बना रहे और हमारे नॉइस का रिड्यूशन भी हो जाए। यहां पर मैं आपको एक चीज दिखा देता हूं, देखिए काफी अच्छा सोफे का कवर लगाया हमने यहां पर, और इसके नीचे फोम है बिल्कुल, जो कि फोम आपको मैंने दिखाया, ये यहां देखिए रेड कलर का काफी अच्छा लगा। अगर मैं इसको वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए भी काम में लूं इस तरह से, तो भी मैं ले सकता हूं। कभी मुझे ब्लैक यूज करना हो, कभी रेड करना हो, या दोनों को कॉम्बिनेशन करना हो। ठीक है, इसके अलावा हमने यहाँ पर व्हाइट कलर का एक अच्छा सा फाइबर शीट लगाई है। यहाँ पर देखिए फील भी नहीं हो रही क्या लगा हुआ है, और बिल्कुल लुक भी दे रहा है। वहां से वहां तक का हमने फाइबर शीट लगा दी है, बिल्कुल गद्दे जैसी है ये, आराम से 1 इंच मोटाई है इसकी। ठीक है, इसके अलावा अगर छत पे देखिए तो आप एक पैनल ये लगा दिया हमने छत पे, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा बिल्कुल। यहाँ पर ये देखिए एक पैनल ये लगा दिया है बिल्कुल, जो कि छत के मैचिंग कपड़े में लगाया हमने। वहीं पर एक पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पर देखिए इस तरह से। ठीक है, तो ये छत की जो वॉइस है उसको रिफ्लेक्ट नहीं होने देगा। इसके अलावा अगर इधर चले तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एक पैनल हमने इस बीम पे लगा दिया, देखिए यहाँ पर ब्लू कलर का है, आपको देखने को मिल रहा है, बिल्कुल फील भी नहीं होगा कि किस तरह से है ये, देख लीजिए आप बिल्कुल।
यहाँ पर देखने को मिल रहा है इस तरह से। एक पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है, एक पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है, एक एसी के ऊपर लगाया है पैनल, आपको देखने को मिल रहा होगा। और दो जो है पैनल मैं आपको बता देता हूँ एक बार। एक पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया है बड़ा सा, और एक पैनल यहाँ पे लगा दिया है बीच में, ताकि कॉर्नर्स के अंदर दोनों वॉइस जो है रिफ्लेक्ट नहीं करे, ठीक है। एक बड़ा पैनल हमने यहाँ पे लगा दिया है। इस तरह से हमने लगाया तो क्योंकि ये कॉर्नर था तो कॉर्नर में ज्यादा गूंज रही थी आवाज, बेस इतना ज्यादा बन रहा था कि बूम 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 आ रहा था, तो बिल्कुल मजा नहीं आ रहा था रिकॉर्डिंग करने में। तो हमने इस तरह से सेटअप कर लिया और ये मेरा जो है स्टूडियो इस तरह से रेडी हो चुका है यहाँ पर। तो नॉइस रिड्यूस करके तो अच्छा खासा रिकॉर्डिंग कर पा रहा हूँ मैं आपके सामने। जो है मेरी नॉइस जो है देख लीजिए कितनी रिड्यूस हो चुकी है, और बिल्कुल मैं जो बोल रहा हूँ वही आपको सुनाई दे रहा होगा, फालतू का साउंड जो है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा होगा। इस तरह से आप जो एक स्टूडियो बना सकते हैं जहां पर कि एक्स्ट्रा वॉइस को रिड्यूस कर सकते हो, और इसका जो रूम का गूंजना था, जो भी आपको रिफ्लेक्ट हो रही थी आवाज, वो सारी नहीं होगी अब इस तरह से, ठीक है। ये कुछ सामान पड़ा हुआ है यहाँ पर, लॉटरी के वीडियोस बनाए थे, अब लॉटरी दिवाली बम्पर गया, नेक्स्ट वीडियो मिलता रहेगा आपको। इंस्टाग्राम पे आप जा सकते हैं द ट्रिकोन वाले पे, और इसके अलावा जो है मेरा दूसरा चैनल है ऑनलाइन मनी आइडिया, वहां पर भी आप जा सकते हैं, लॉटरीज के वीडियो आपको वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। ये सेटअप है, कुछ इस तरह का मिला है, मैं पूरा सेटअप भी दिखा पाऊंगा अभी वीडियो के बाद में आपको देखने को मिलेगा। तो ये बहुत अच्छा हो गया है बिल्कुल। मैं आपको बता दूं कि ये जो कपड़ा है रेड और ब्लैक का हमने कॉम्बिनेशन लिया है इस तरह का, ठीक है। और यहां पर जो है ये कपड़ा करीबन 100 रुपए मीटर के हिसाब से मैंने लिया था, सस्ता कपड़ा, ठीक है। फोम जो है ये मैं आपको बता दूं, फोम मैंने ली है 400 रुपए की एक फोम मिली है यहाँ पर, ठीक है। तो 400 रुपए की एक फोम थी, तो एक फोम तो ये हो गई है, एक फोम ये हो गई है 2, एक फोम वहां पे 3, एक फोम 4 फोम, ठीक है। 4 बड़े फॉर्म्स लिए हैं मैंने। और आपको जो है अगर इस तरह का एरिया है आपका, मेरा एरिया है ये 15 बाई 15 का रूम है एक, तो इसके अंदर मेरे को 5 फॉर्म तो ये चाहिए थी, 2 फॉर्म मैंने लिया व्हाइट वाली, ठीक है। तो 7 फॉर्म लिए, तो आप एटलीस्ट 8 फॉर्म लेना, क्योंकि मैंने एक 2 साइड ग्रीन कारपेट बिछा रखा है इस तरह से। अगर आपके पास में ग्रीन कारपेट नहीं बिछा रखे हैं तो करीबन 8 से 10 आपको जो है ये फॉर्म लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो हमने 4 फॉर्म लिए है और 2 फॉर्म व्हाइट वाली ली है, तो 4 फॉर्म के 1600 रुपये हो गए, और 2 फॉर्म फाइबर वाली ली है व्हाइट वाली, तो उसके हो गए हमारे 800 रुपये। तो 16-2400 रुपये ये हो गए हैं, प्लस मैंने जो कपड़ा लिया था वो इनके ऊपर देख लीजिए कितना लिया है, 6 फीट का होता है एक, तो 2 मीटर लिया है हमने, तो 8 मीटर का, मतलब 800 रुपये के कपड़े और लिए थे हमने, ठीक है, जिसके ऊपर हमने लगाया ये। तो 2400 और 800 3200 रुपये, प्लस हमने एसआर लिया था 400 कुछ रुपए का। तो इस तरह से हमारा अंडर 4000 रुपये में ही हो गया। और मैंने खुद ने लगाया है, मैंने और एक बंदा और, बस 2 जनों ने मिलकर हमने ये सारा काम कर लिया है। कुछ भी नहीं करना, फॉर्म लेना है, काटना है, पहले उसके अकॉर्डिंग कपड़ा काटना है, पीछे फोल्ड करना है, एसआर लगाना है और दीवार पे चिपका देना है, थोड़ी देर पकड़ के होल्ड करके रखना है, बिल्कुल इजीली तरीके से चिपक जाएगा बिल्कुल। तो कंप्लीट इस तरह से अगर आप मेहनत कर लोगे तो अंडर 4000 में आपका स्टूडियो रेडी हो जाएगा, जहां पर कोई नॉइस कोई नहीं है, स्टूडियो रिकॉर्ड करने के लिए बेस्ट हो जाएगा। कहीं पर भी अकोस्टिक फोम ला करके ज्यादा पैसा वेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपका इस तरह का यूट्यूब का सेटअप है, तो अगर आपका गाना रिकॉर्डिंग करने का स्टूडियो है तो आप जरूर अकोस्टिक फोम की ओर जा सकते हैं। लेकिन मेरा मानना है अगर सस्ते में आपको करना है, अपने लेवल का एक स्टूडियो है, तो बिल्कुल आप फोम लगाकर भी कर सकते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कारपेंटर जो है इसके अंदर रॉक वूल यूज करते हैं। रॉक वूल के लिए वो पहले से जो है एक लकड़ी का स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, सब जगह का एक परफेक्ट बॉक्सेज बनाते हैं, उसके अंदर रॉक वूल डालते हैं उसके अंदर, ठीक है, रॉक वूल या ग्लास वूल डालते हैं, ठीक है। उसके बाद में वो एक कपड़ा और चढ़ाते हैं उसके ऊपर, ताकि लुकिंग बनी रहे इस तरह का। और अगर अपन देखें एफएम रेडियो स्टूडियो वगैरह, तो वहां पर अगर अपन देखेंगे तो वहां पर टाइल्स यूज की जाती है, पीछे लकड़ी का ही रहता है, उसके ऊपर टाइल्स यूज की जाती है, ताकि वॉइस जो है रिफ्लेक्ट नहीं हो और नॉइस रिड्यूस हो जाए। इस तरह का सब अलग अलग तरीके यूज करते हैं, लेकिन वो काफी कॉस्टली बैठते हैं और लाखों में बजट बैठता है। अगर आप नॉर्मल स्टूडियो गाना रिकॉर्ड करने के लिए बनवाएंगे तो आराम से आपका 80,000 से 1.5 लाख तक का बजट बना देंगे बिल्कुल इजीली तरीके से। और फिर आपको, लेकिन उसका मजा भी आता है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अपन ने जो जुगाड़ किया है ये शायद सस्ते में और एक स्टार्टिंग के लिए आपके लिए बेस्ट है। बाद में पैसा आए तो आप बड़ा स्टूडियो या फिर बड़े लेवल का जो है नॉइस स्टूडियोज के लिए इस तरह का काम करवा सकते हैं कारपेंटर से, ठीक है। लेकिन हमारा भी बड़ा ही सेटअप है, लेकिन हमने जो है यही यूज करा है और नेक्स्ट लेवल पे देखते हैं क्या कर सकते हैं। अभी इतना ही है, क्योंकि हम भी गाना रिकॉर्ड करने का एक नेक्स्ट स्टूडियो बनाएंगे, उसके अंदर देखते हैं इसी ट्रिक को यूज लेंगे या फिर हम रॉकवूल यूज करेंगे, दोनों में देखेंगे क्या होगा। तो अभी इतना ही, मिलते रहिए हमारे नए नए वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर। अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसको थोड़ा सा शेयर कर दीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ में।